रेडिएटर का पंखा ख़राब हो गया, यानी इसके कार्बन ब्रशेस ख़त्म हो गए। तो आज की वीडियो में हम बताएंगे कि इसके ब्रशेस कैसे रिपेयर होते हैं। अगर आप इस वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और आप अगर चाहते हैं किसी और गाड़ी पे या तो आप लाजमी कमेंट सेक्शन में नाज़रीन वीडियो के फिर रेडिएटर को खोलेंगे और इंशाल्लाह फैन के मोटर को रिपेयर करेंगे। देख सकते हैं नीचे वाला पैप भी खुली है, ये सारा पानी ज़ाया हो गया। तो नाज़रीन हमने रेडिएटर को मुकम्मल तौर पर खोल लिया है। इसके बाद इसके ऊपर से लगे हुए नट वगैरह ये भी खोलेंगे। आप अगर चेक कर सकते हैं तो पंखा इसका बहुत ही जाम हो गया, यानी बिल्कुल किसी टाइम जाम हो जाता है, किसी टाइम ऑन हो जाए। कोई मतलब रास्ते में हो तो कोई पता नहीं लगता पंखा ऑन है ऑफ है। सिर्फ जो है ना टेम्परेचर के गेज के ऊपर ही नज़र होती है किधर जा रहा है। तो पंखा खोलते हैं अभी।
बुशेस मिल जाते हैं। मोटर की फिटिंग, उसके अलावा कार्बन बुशेस के ऊपर तकरीबन से तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा 700 से 800 खर्चा आ जाता है, फिटिंग समेत, सब कुछ समेत। तो ये अभी इसके सील वगैरह पैक करेंगे दोबारा, जो उनसे कार्बन बुशेस के साथ लगे हुए हैं। ये आप चेक कर सकते हैं, इसके ये सील वगैरह पैक कर दें ताकि इसमें फिर इसका